वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल हेल्थ गुरु में। सो गाइज, आज हम इस वीडियो में पुराने से पुरानी खांसी को जड़ से दूर करने के लिए 4 ऐसे घरेलू नुस्खे बताएंगे जो काफ़ी असरदार है और आयुर्वेदिक भी है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप जल्दी खांसी ठीक करने के लिए बाजार से केमिकल वाले कफ टैबलेट्स का इस्तेमाल करते हैं तो कहीं ना कहीं उनका साइड इफेक्ट ज़रूर होगा। बार बार खांसी होने के बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि ठंडा खाना, खाने के समय हाथ न धोना, बाहर का खाना, यह आपको रोकना होगा। तो फिर चलिए देखते हैं खांसी को पूरी तरह ठीक करने के घरेलू नुस्खे। नंबर 1, 6-7 काली मिर्च को शहद में बांटकर चाटने से खांसी से राहत मिलती है। यह प्रयोग रात को करने से अच्छा लाभ होगा। नंबर 2, 10 ग्राम अदरक का रस 10 ग्राम शहद में मिलाकर उसको दिन में 2 बार पिए। यह उपाय खांसी और दमा पर बहुत इफेक्टिव है। नंबर 3, अदरक को छिलके उसका थोड़ा सा टुकड़ा चबाने से कफ को ठीक करने में मदद होगी। नंबर 4, शहद और सूखे आंवले को अलग अलग बांट ले। दोनों को मिक्स करके इसका चूर्ण बनाएं और इस चूर्ण को दिन में 2 बार और 1 चम्मच सुबह खाली पेट लेने से राहत मिलेगी। इस नुस्खे को जरूर ट्राई करना और आपको इससे बेनिफिट मिले तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय।